बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। माय नेम इज़ डॉक्टर सैयद अहमद बिलाल बुखारी, सीनियर रजिस्ट्रार ऑफ ऑर्थोपेडिक सर्जरी नक्कथई मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल। एंड एज पार्ट ऑफ लेक्चर्स ऑन इन्फेक्शन इन ऑर्थोपेडिक सर्जरी, वी स्टार्टेड इन आवर लास्ट लेक्चर द ट्यूबरकुलोसिस ऑफ बोन्स एंड जॉइंट्स, द स्केलेटल ट्यूबरकुलोसिस। एंड वी हैव डिस्कस्ड दैट द मोस्ट कॉमन part infected from tuberculosis of bones and joints is the spine, which is the disease is called Ford's disease. And the rest of the skeletal tuberculosis we are going to discuss today. And the most common tuberculosis apart from Ford's disease or spinal tuberculosis is tuberculous arthritis. So as you know, tuberculosis is still a very common infection in the developing third world countries. And after lungs and lymph nodes, bone and joints is the next common site of tuberculosis, and it constitutes about 1-4% of the total number of TB patients. The common causative organism is mycobacterium tuberculosis, and its types are causative, exudative, and granular. There are atypical mycobacterial tuberculosis as well, which usually affect synovial sheath. There may be implant tuberculosis, and there may be multiple drug-resistant tuberculosis. The most common sites of involvement of bone and joint tuberculosis is spine, followed by hip, knee, and then elbow. As you see, the spine is the most commonly involved area, which is about 42%, and next most commonly involved areas are hip joint, and then knee joint, and sacral joint. The pathogenesis, as you all know, the most commonly tuberculosis spreads through hematogenous spread. It spreads through bone from a distant area, which is involved primarily with the tuberculosis, most commonly lungs. And it travels from lungs through blood and affects the any joint or any bone. Most commonly, it begins in the synovium, which is the blood, which is richly supplied by blood. In fact, it is the area of joint which is most commonly or most richly supplied with the blood. The articular cartilages are not supplied by blood, but synovium is richly supplied with blood, and is obviously has the most common chances to get infected and get involved by tuberculosis. And second most common region is metaphyseal region. And when the bacteria it reaches the synovium or the metaphyseal region, then it starts to grow rapidly, and creates a granulation tissue within the joint, which spreads onto the free surfaces of the cartilages, and it starts to erode the articular cartilages in patches. Somewhere it will erode, somewhere it will it will not. So this patchy involvement of granulation tissue and patchy erosion of cartilages leads to loosening and separation of cartilage, then necrosis of cartilage, and ultimately erosion of the exposed bone. And when bone is eroded, articular cartilage is eroded, this is definitely leads to joint destruction. And whenever subarticular cartilage is bone, subcartilaginous bone is exposed, it will lead to
inflammation and ultimately fibrosis. So every inflammation leads to fibrosis. And when two articular cartilages are eroded, two opposing articular cartilages are eroded, like in a hip joint, if acetabulum is eroded and articular cartilage of head of femur is eroded, the both articular surfaces will come nearer and nearer, leading to decreased joint space, and there will be a fibrosis between two articulating surfaces. This is a different scenario from septic arthritis. In septic arthritis, whole of the bone articular cartilage is eroded and whole of the underlying bone is exposed, and when two underlying bones come together, they unite and form bony ankylosis. Ankylosis means fusion of the joint. So in septic arthritis, there is bony ankylosis, two bones unite together and become one bone, and there is no fibrosis in between. However, in tuberculosis, as it is a chronic disease and there is patchy involvement of articular cartilages, not whole of the bone is exposed, and even wherever the bone is exposed, that bone is also eroded and it is eaten up. So that does not allow the union between two opposing bones, and therefore there is fibrous ankylosis between two articular surfaces. And there is another difference between septic arthritis and pyogenic infections and tuberculous arthritis, that there is no sequestration and periosteitis. As far as clinical features are concerned, because this is TB, so there will be lethargy, there will be weight loss, there will be low grade fever, anorexia, nightshades, everything will happen in them. Some of these features will be in them. Here, localized symptoms. Clinical jo constitutional symptoms hain, wo to sub tuberculosis mein hote hain, in mein bhi hote hain. Lekin tubercular arthritis mein, jo joint involved hai, uske local symptoms honge. Ek baat yaad rakhein ki TB mein amuman ek hi joint involved hota hai, ek se zyada joint involved nahi hote. Rheumatoid arthritis is a में polyarthritis होता है, उसमें multiple joints involvement होती है, लेकिन infections में septic arthritis हो या tuberculous arthritis हो, दोनों में monoarticular involvement होती है. And patient presents with pain or stiffness of the joint, swelling, loss of function and tenderness. There may be redness, there may be not. And in our part of the world, if a patient comes to you with swollen, painful knee, you should have a high index of suspicion for tuberculosis. It will always remain in your first 2, 3, 4 differential diagnosis. And there is a lot of time patient present to you with a history of some vague history of trauma. They will associate the the symptoms with a trauma or a trivial trauma, a chota mota trauma hoga jisse wo usko associate karenge, but actually it would be tuberculosis. So agar koi trauma ki history de raha hai, 2 mahine pehle main gira tha aur ab 15 din se mujhe dard hai, to is tarah nahi hota. Aap usko gaur se dekhen to aap uski tuberculosis tak pahunch sakte hain. Agar aap uske trauma ki history ko believe karna shuru karenge to galat taraf nikal jayenge. Then comes the investigation. Patient hai jo chronic symptoms ke saath aaya hai, usko low grade fever rehta hai, weight loss hai, anorexia hai, night sweats hote hain aur uske hip mein ya ghote mein pain hai, to aap sabse pehle kya karenge, aap usi joint ke x-ray karwayenge. So x-rays of the involved joint are the first investigations to be ordered. Uske baad agar aapko tuberculosis ka shak hai, to
तो आप देखेंगे कि इसको कोई इंफेक्टमेंट्री ट्यूबरकुलोसिस तो नहीं है, सो उसके लिए आप चेस्ट एक्सरे करवाते हैं। अगर आपको शक है कि इस जॉइंट में इफ्यूजन है तो आप उसका अल्ट्रासाउंड करवा सकते हैं, अगर आपको खासतौर पर अल्ट्रासाउंड का ये डेस्पिरेशन करनी है साइनोवियल फ्लूइड की, ताकि आप उसका साइनोवियल फ्लूइड एस्पिरेट करके उसका एग्जामिन करें, तब अल्ट्रासाउंड करवाते हैं। एंड इफ यू सस्पेक्ट ट्यूबरकुलोसिस ऑफ जॉइंट, देन MRI इज अ रेडियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस। लुक, रेडियोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस विल यूजुअली कंफर्म दैट इट इज ट्यूबरकुलस आर्थराइटिस ऑन इट्स फीचर्स। आई रिपीट, इट्स radiological investigation of choice, it's not the investigation of choice, it is radiological investigation of choice. Investigation of choice hamesha histopathology rahegi, confirm histopathology pe biopsy pe hi hoga, baki cheeze sirf supportive hai, lekin radiology mein agar koi cheez sabse zyada preference legi to wo MRI hai x-rays ke upar. Blood mein ESR raised hoga, CBC woman normally hoti hai, CRP रेज भी हो सकता है, नॉर्मल भी हो सकता है। साइनोवियल फ्लूइड एनालिसिस अगर आप सस्पेक्ट कर रहे हैं कि अंदर इफ्यूजन है तो आप अल्ट्रासाउंड गाइडेड एस्पिरेशन में, या अगर नहीं है तो उसमें बड़ी वाज इफ्यूजन होती है उसमें आप नी एस्पिरेट करके भी भेज सकते हैं। साइनोवियल फ्लूइड पे क्या आएगा ये हम अगली स्लाइड में देखेंगे। मोंटो टेस्ट पॉजिटिव हो सकता है और लेकिन ये एक sensitive to hai, but it is not always suggestive of active tuberculosis. Ye aap log 30 mein already pad chuke honge. Then histopathology, jis tarah ki hum pehle baat kar chuke hain ki synovium is the most commonly affected area of the joint, so aap synovial biopsy leke bhej sakte hain. Synovial biopsy confirm karegi ki usko tuberculosis hai ya nahi hai. Aur agar aap जॉइंट ओपन करना है टू ड्रेन दी पस, तो आप कार्टिलेज का और बोन के पीसेस भी लेके भेज सकते हैं और उनमें ग्रैनुलोमेटस टिश्यूज लिए आती हैं। सो रेडियोग्राफिक अपीयरेंस, देयर इज अ क्लासिकल फेमिस्टो ट्रायड ऑफ ट्यूबरकुलस आर्थराइटिस विच कंसिस्ट ऑफ पेरी आर्टिकुलर ऑस्टियोपेनिया। पेरी आर्टिकुलर ऑस्टियोपेनिया मतलब जॉइंट के आसपास आप जो बोन है उसमें ऑस्टियोपेनिया मिलेगा। मार्जिनल बोन इरोजन, नॉट सेंट्रल, सेंटर ऑफ द जॉइंट में नहीं, उसके मार्जिन में इरोजन होंगी। एंड ग्रेजुअल नैरोइंग ऑफ स्पेस, दोनों साइड पे आप देखेंगे कि जॉइंट स्पेस नैरोइंग हो गई। दिस इज रेडियोलॉजिकल फीचर्स ऑफ ट्यूबरकुलोसिस। आप देख सकते हैं इसमें ऑस्टियोपेनिया है और there is erosion of joint in the margin. यहाँ पे आपको erosion मिल रही है, फिर आपको यहाँ पे erosion मिल रही है, center में अभी कम लेकिन margin में ज़्यादा हो रही है। So इसमें decreased joint space है और articular surfaces वो they are going to just like they are moth eaten and eaten up articular surfaces. यहाँ पे भी there is marked periarticular osteopenia. आपको ये सारा इलाका खाली मिल रहा है, इसमें कोई नॉर्मल लुकिंग बोन नहीं है, ये सब ऑस्टियोपेनिक बोन है। ये ज़्यादा रेडियोल्यूसेंट है एज कम्पेयर टू अ नॉर्मल बोन। देन देर आर मार्जिनल इरोजन ऑफ द जॉइंट एंड देर इज डिक्रीज जॉइंट स्पेस। ये एक नॉर्मल जॉइंट है, आप इसकी बोन क्वालिटी देखें इधर और यहाँ पे इसकी बोन क्वालिटी देखें, ऑस्टियोपेनिया है और जॉइंट स्पेस नैरोड है एज़ कम्पेयर टू दिस वन, और यहाँ पे आपको आर्टिकुलर सरफेस में इरोजन मिल रही है। सो अगेन थ्री क्लासिकल फीचर्स ऑफ ट्यूबरकुलस आर्थराइटिस विच आर कॉल्ड फेमिस्टो ट्रायड। नाउ साइनोवियल फ्लूइड आर्थराइटिस एनालिसिस। सेप्टिक आर्थराइटिस में साइनोवियल फ्लूइड पुरुलेंट होता है, ट्यूबरकुलस आर्थराइटिस में टर्बिड होता है। देखने में लगता है कि ये नॉर्मल नहीं है, इट इज़ टर्बिड के एक गंदा सा फ्लूइड है, बट इट्स विस्कोसिटी इज लो।
But white cells are less than 2000. आप इसमें गौर करें कि बाकी जितने भी रूमेटाइड अर्थराइटिस है या गाउटी अर्थराइटिस है, दे वाइट सेल्स आर मोर देन 2000 एंड एथेटिक अर्थराइटिस दिस आर मोर देन 50,000, बट इन ट्यूबरकुलस अर्थराइटिस इट इज लेस देन 2000, और उसमें लिम्फोसाइट्स आर मोर कॉमन देन न्यूट्रोफिल्स. यहाँ पे एथेटिक अर्थराइटिस में न्यूट्रोफिल्स कॉमन होते हैं, ट्यूबरकुलस आर्थराइटिस में लिम्फोसाइट्स कॉमन होते हैं, ग्लूकोज दोनों में कॉमन होते हैं क्योंकि दोनों में बैक्टीरिया ग्लूकोज यूज़ करता है एज फूड, तो उनमें ग्लूकोज लो होता है. कल्चर्स में इनके जो अपने कल्चर्स होते हैं वो पॉजिटिव हो सकते हैं, AFV कल्चर और जेरिन स्टेनिंग पॉजिटिव हो सकती है, लेकिन दैट टेक्स टाइम. जेरिन स्टेनिंग में और कल्चर्स में काफ़ी वक्त लग जाता है. उसे बहुत बेहतर है कि आप अगर साइनोवियम भेज दें तो साइनोवियल बायोप्सी उसको कंफर्म कर देगी कि ये ट्यूबरक्लोसिस है या नहीं. मैनेजमेंट, एज दिस इज ट्यूबरक्लोसिस द मैनेजमेंट विल बी ऑफ टीबी. जो टीबी की मैनेजमेंट है वही इसकी मैनेजमेंट है. टीबी का पेशेंट कमज़ोर हो रहा होता है, आप उसको खिलाएं पिलाएं, उसकी डाइट बेहतर करें, उसकी हाइजीन बेहतर करें. अगर वो गुड हाई प्रोटीन डाइट लेगा और उसका वेट गेन होगा तो पेशेंट की जनरलाइज्ड इम्यूनिटी बेहतर होती है, वो बेहतर होना शुरू होता है. और जब भी आपको क्लिनिकली सस्पिशन हो कि ATT के उसको ट्यूबरकुलोसिस है और ESR रेज्ड हो, रेडियोलॉजिकली आपको लग रहा हो कि ट्यूबरकुलोसिस है, सो हमारे इलाके में इन आर पार्ट ऑफ द वर्ल्ड साउथ एशिया एज ट्यूबरकुलोसिस इज एंडेमिक, सो अ पेशेंट हु इज सस्पेक्टेड टू हैव ट्यूबरकुलोसिस वी यूजुअली स्टार्ट ट्यूबरकुलोसिस इवन विदाउट द बायोप्सी, ऑल्दो द बायोप्सी इज द गोल्ड स्टैंडर्ड एंड वन शुड नॉट स्टार्ट ATT विदाउट बायोप्सी, बट ट्यूबरकुलोसिस इज सो मच कॉमन in our part of the world that on clinical suspicion and raised ESR and radiological appearance we will normally start anti-tuberculous therapy in our outpatient in outdoors. जो affected joint है उसको rest देते हैं, उनको support देते हैं और brace देते हैं. बहुत दफ़ा जो tuberculous joint है वो ATT लेने से बेहतर होना शुरू हो जाती हैं, लेकिन अगर उनकी जॉइंट डिस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा हो जाए तो उनमें एक रेजिडुअल आर्थराइटिस में जो डैमेज हो चुका होता है उसकी फुल हीलिंग अमूमन नहीं होती और वो जॉइंट तंग करता रहता है. जो ऑपरेटिव इंटरवेंशन हैं वो डायग्नोस्टिक भी हो सकते हैं, आपने बायोप्सी लेनी है तो उसके, या अगर पस है तो आपने उसको ड्रेन करना है, और आप थेरेप्यूटिक इंटरवेंशन भी कर सकते हैं. ये कॉमन एंटी ट्यूबरकुलर मेडिसिन हैं, आप इनको जानते भी हैं, फर्स्ट लाइन भी सेकंड लाइन भी मेन, उनकी डोजेजेस उनके साइड इफेक्ट्स बड़ी कॉमन हैं. आप फार्माकोलॉजी में पढ़ चुके में हैं, बार बार पढ़ेंगे, मेडिसिन में भी पढ़ेंगे, हर जगह पूछे जाएंगे, ता हयात पूछे जाएंगे, बार बार पूछे जाएंगे, सो इनको देखें, याद करें और याद रखें. ऑपरेटिव इंटरवेंशन जैसे मैंने बताया कि बायोप्सी के लिए हो सकती है, अगर कोई एब्सेस है तो उसको ड्रेन करना हो सकता है, अगर कोई लीजन है उसको क्यूरेट करने के लिए, और जब जॉइंट ओपन किया जाता है तो फिर उसकी बायोप्सी भी होती है, फिर उसका क्यूरेटाइज भी होता है, जॉइंट थोरली डिब्राइड होता है, साइनोवियम भी निकल जाती है, साइनोवेक्टमी होती है, जो डिस्ट्रॉयड बोनी कार्टिलेजिनस डर्टी ग्रैनुलेशन टिश्यू होता है, सारा ग्रैनुलेशन टिश्यू रिमूव किया जाता है. एंड इफ दैट जॉइंट इज सेलवेजेबल, यू जस्ट डिब्राइड द जॉइंट एंड क्लोज द वोंड, कीप द जॉइंट इन ब्रेस और स्प्लेंट उसको सपोर्ट दे के रखते हैं. एंटी ट्यूबरकुलस थेरेपी मैंने लास्ट लेक्चर में भी बताया था, जो बोन्स
एंड जॉइंट की ट्यूबरकुलोसिस है, जो स्केलेटल ट्यूबरकुलोसिस है उसकी एटीटी 12 टू 18 मंथ चलती है, इन कंट्रास्ट टू परमानेंट ट्यूबरकुलोसिस जिसकी एंटी ट्यूबरकुलस थेरेपी अमूमन 9 मंथ चलती है, कुछ केसेस में तो इवन अब 7 मंथ भी चलती है। लेकिन स्केलेटल ट्यूबरकुलोसिस और इंटेस्टिनल ट्यूबरकुलोसिस इनकी एटीटी एक साल से ज़्यादा ही चलती है। हमारी स्केलेटल ट्यूबरकुलोसिस तो 12 टू 18 मंथ, एक साल से डेढ़ साल तक, 1 to 1.5 ईयर हम एटीटी देते हैं। सो सर्जरी से करके अगर आप समझते हैं कि ये जॉइंट सैल्वेज हो सकता है तो आप उसको डिब्राइड करें, इसको स्प्लिंट दें, एटीटी कंप्लीट करें। जब एटीटी कंप्लीट हो जाती है जॉइंट की सूरत हाल को री एवेल्युएट किया जाता है। अगर वो सैल्वेज हो सकता है तो हम उसकी आर्थ्रोप्लास्टी करते हैं, यानी जॉइंट रिप्लेस कर लेते हैं। और अगर वो सैल्वेज नहीं हो सकता तो, या पेशेंट जंग है, लेबरर है, उसने हैवी वर्क करना है, हैवी ड्यूटी काम करना है, तो हम उसका जॉइंट आर्थ्रोडीज कर देते हैं, नी या हिप जो भी हम उसको आर्थ्रोडीज कर देते हैं। सो आर्थ्रोप्लास्टी यू कैन सी इन दिस पिक्चर, इट्स अ रेयर केस ऑफ बायलैटरल हिप ट्यूबरकुलस आर्थराइटिस। यूजुअली वन जॉइंट इज इन्वॉल्व एट अ टाइम, बट वी कैन सेफली से दैट इन दिस केस ऑल्सो वन जॉइंट वॉज इन्वॉल्व अर्लियर, देन सेकेंड जॉइंट वॉज इन्वॉल्व लेटर ऑन, और आफ्टर सम टाइम बोथ जॉइंट्स जगह बाद दीगरे खराब होके इन्वॉल्व होके अब खराब हो चुके हुए थे। सो इस पेशेंट में दोनों जॉइंट्स की हिप रिप्लेसमेंट की गई। और अगर पेशेंट यंग है, याद रखें आर्थ्रोप्लास्टी के बाद हैवी ड्यूटी लेबोरस वर्क दैट इज़ नॉट अलाउड, हम नहीं कर सकते। पेशेंट नीचे ज़मीन पर पैरों के बल नहीं बैठ सकता, ज़्यादा भाग दौड़ नहीं सकता, चल सकता है भाग नहीं सकता। सो कोई भी ऐसा काम जिसमें ज़्यादा मेहनत मजदूरी वाला काम हो तो उन पेशेंट्स के लिए जॉइंट रिप्लेसमेंट या न्यू जॉइंट जो करने जोड़ कर डलना, वो हमारे लिए कोई अच्छी ऑप्शन नहीं होती। सो ऐसे पेशेंट के लिए हम जॉइंट आर्थ्रोडिसिस या फ्यूजन ऑफ द जॉइंट ऑफर करते हैं। उन पेशेंट्स में दोनों आर्टिकुलर सर्फेसिस को डिब्राइड करके उनको फिक्स कर देते हैं विद इम्प्लांट्स। जैसा कि आप राइट साइड पे देख सकते हैं कि हिप जॉइंट की टीबी थी, तो उनको हिप जॉइंट का आर्थराइटिस की का आर्थ्रोडिसिस किया गया, और लेफ्ट साइड पे नी जॉइंट के ट्यूबरकुलोसिस है तो उसको नी में आर्थ्रोडिसिस किया गया।